क्या पूछना था आप ईमानदार में बता दीजिए। एक तो घर में आवाज आवे। घर में एक तो आवाज आवे और जॉब के बारे में पूछना है तो सपने मंदिर दिखाई देना। सपन में मंदिर दिखाई देगा। देखो थारा प्रश्न होगा, एक प्रश्न है, दो प्रश्न है, तीन प्रश्न है थारा, और तीनों प्रश्न को सटीक सटीक उत्तर दूं। कौन सा काम है आप हैं? चारावास वो कटे पड़ जावे। देखो मेरे जी की चीज आई है ना, बात थाना खोल के साफ साफ बता रही हूँ। थारा नालेर नालेर ने क्या बोला, श्रीपल नालेर बोला। पहली बात तो है कि आपकी मनोकामना शीघ्र पूरी होगी। थाने मंदिर दिखाई देवा ने, जो मंदिर को है कि पूर्ण जन्म को एक लो चैप्टर चालू है थारो करा ने सोचा सो ने थारी आत्मा जी शरीर की तो प्रतिक्रिया चालू रही, और एक जी थारी जी शरीर जी आत्मा ना लंबे सफर पर निकल जा भ्रमण के लिए। कई कई बार तो यहाँ गलावे के तारी चीज देख को नहीं, बस चीज देख की जो थी, और थाने को जहाँ मतलब वह जगह मंदिर वगैरह देखो न थे, तो पहली थे बटे गेड़ा हो कोई समय थे मंदिर का, और थे आज एक कौन दिख रहे होते, बहुत मंदिर देख रहे हो। थाने नींद आबा के बाद में तारी जी की आत्मा ने लंबा सफर पर निकल के प्रमाण देख किया हुआ। कई कई बहुत जगह गरे की बात आवी आपकी, ते सोच कौन से थे आज सोच रही मारा सका क्यों हो रहे। कई कई बार यहाँ लगे मंदिर होता ना अपने आप भगवान मंदिर दिखाई देसी, या कोई चीज देख सकते, कई चीज देखो नहीं लगा आ चीज आपने पहले देखेड़ी है, देखेड़ी को नहीं भी मान तारो आत्मा सफर पर निकल भी बात कोई बतला सी न ताने जनब आत्मा पहले तो बोल सको नहीं नीना का मान, अब चतु लाक्षी न आत्मा तीव्र गति से आवे वापिस। तो आत प्रतिक्रिया पूर्ण जन्म की आज की मंदिर वाली आ न कोई मंदिरा का देवरा का कोई भक्ति कमाना, और ए जगह मंदिर को चैप्टर चल रहा होता है तारो पहले को, क्योंकि आत्मा तारी लंबे से पर निकल जावे भ्रमण का पर। कई बार आप सोचा है कि भाई अपन सपना रहे, सपनों को नहीं आत्मा निकल के भ्रमण कर अपने पाची आ जावे, तो वह तो तारे यादाश्त रहे कि पूर्ण जन्म को जो भी सिस्टम चलावे। अब रही थारे जॉब के लिए जो भी प्रश्न है जो कोई कमान एक कमान में पहले लिख दी, जो भी बात पूछनी है देखी। आपके विचार भाव बहुत अच्छा है, लेकिन आप काफी समय से बहुत परेशान हो, चिंता बनी हुई समस्या है, जो भी सोचते हो रुकावटें बाधा आ जाती है। अब देखो इकमान आगो आपका दिमाग में दुविधा चल रही है। आपका नाम सुमन, क्या नाम है? सुमन नाम है। देखो आप अपने खुद के बारे में विशेष कुछ पूछना चाहती हो, विवाह को नौकरी को समस्या निवारण शीघ्र होगा, जैसे कि नौकरी के लिए प्रयत्न कर रहा हो लेकिन भी तुम्हारी उम्मीद टूट रही है। क्यों टूट रही है? मेहनत कर ले फल को नहीं मिल रही हो, ते अपने आप से निराश हो गया, अपने आप बहुत परेशान हो गया। और एक मान आ रही है कि आपके घर के अंदर में भी कुछ ठीक नहीं चल रही हो, शांति को नहीं, कलेश की वृद्धि हो रही है, और कुछ तन कर देव तो तन सहन शक्ति को नहीं, क्योंकि कोई कोई तो कह जाओ बाद में, लेकिन क्या भाई सहन शक्ति मजबूत करो आप। और आपके घर के अंदर का माने कुछ समस्या है भी के लिए कलेश करावा, कुछ ऐसी समस्या भी का अनुसार कलेश करावा है, लेकिन ताका घर में शुभ काम रुकावट बने, जो तो जल्दी काम बने ना तो जल्दी रुकावट हो रही है, आप भी का कारण परेशान हो। लेकिन आपकी नौकरी को योग और विवाह को योग ए तारा ने जगह मन प्रसन्न मिलेगा। हमारा बात आई आवाज आ रही है पितृबाधा। पितृबाधा को तात्पर्य हुआ है कि एक मान लिखड़ी है जो ताका जी की आवाज आवे, और खुडगा भी हुआ है, खुडगा भी है यहाँ होशी। तो आज की चीज आई है मेरे, आज वो प्रश्न पर आंगली लगाई है ना आप 7 पर पेपर आई है, और 7 पर देखो साफ साफ लिखड़ हो एक मान कि आपका घर प्रेत बाधा है। ये हो गया 7। संतान का दोष, ब्राह्मण लड़के को कपड़े पहनाओ, कपड़ा तो जने पहनावी का पितृपात्र को मेल है। क्षेत्रपाल का दोष, सोम का तेल का दीवा बाल सिंह उड़े तो सही धरो, उतारा बना कर चौरा पर रखो। अब मेरे अनुसार बालाजी हिसाब से आई कि देखो जगह तो तारी बहुत अच्छी आ रही है, जागती है, बेदाग है, आपको नाम सुमन है, और सुमन के हिसाब से देखा अन्य जना थाने जो मंदिर दिखाई देवे वो तो के तारे नींद भगवान में जी आत्मा न शुद्ध आत्मा थारी,
क्योंकि तारा छल कपट को नहीं आना भरी और आ आत्मा लंबा सफर निकल ब्रह्मांड ने भ्रमण करके मंदिर देख की पाचिया जैसी और बाद में थारा आ हुआ कि मैं ओ मंदिर देखिए हूँ और पी का बाद थाका जे घर में आवाज आ रही है खुडका हो रही खुडका भी यही है उसी ते देख से भाई खुद को तो आ चीज है पितृबाधा घर में पितृबाधा के काम करे खुडका कर देसी दाब देसी या थे कई बार ये बेटा रहे महसूस पास में कोई पास में है देख सो तो दिखा कोई नहीं थारा खुद का हुआ बात मतलब लगन से कपड़ा भी मांगा साफ मतलब जय मंदिर जाऊँ मैं कोई मंदिर हाँ पुराना मंदिर है हाँ हाँ मंदिर की पूजा करूँगी हाँ हाँ हनुमान जी का मंदिर हाँ तो सपना मतलब वैसे साफ आदमी कपड़ा मांगे कि तो गेट लगे गई तो वो तो पितृबाधा ही तो होगी ने हाँ मैं पितृबाधा ही बता रही हूँ और पितृबाधा में आ रही है कि ताका घर में शांति को नहीं कुछ भी को नहीं 2 रुपया टिकाव को नहीं कलेश करा देसी और थारा ने जो घर में 9 बाड़ा दिखा देसी अड़गा और थारो योग बन रही है गवर्नमेंट को आपको जो बच्चा अच्छो लागेगा लेकिन बी में भी अंतिम समय में काम बिगड़ जाए पूरी मेहनत भी कर लियो आप बी के बाद में तारा सगा ऐसे हो जावा कि सिस्टम का मान परेशान कर देवे और रही बात थाका घर में ने बीमारी दूर को नहीं पा देवा बीमारी कना कुंचो तकलीफ समस्या बढ़ती ही जावे और अब बात ही कमान खटेली कड़ी है कहीं लिखोड़ा है तो पढ़ते रहो उतरी में मिलेगो पढ़ और थारा आवाज दे रही है ने घर के अंदर का मान और थारे घर को एक कोई गेड़ हो घर में क्योंकि मोक्ष को नहीं अड़ी ओ मोक्ष चावा पढ़ो पूरा पढ़ो तो मोक्ष चावे मोक्ष होबा के कारण से ही वो थारे पीछे छोटा ने आवाज देणु कुछ मांगणु खुड़का करनु और थारा घर को ही है घर को ही कोई जीव है जिसकी मोक्ष को नहीं अड़ी एक खातर शुभ काम में रुकावट करे बनेड़ा काम में विलम्ब कर देवे तो वो एक तिरपिंडी नाम श्राद्ध है वो आप कर्म कराओ वो के काम करे कह देखो ए लक्षण पैदा करे और आठे तो कहीं में कि जी चीज आवे ने बस सामने रखी जावे सही है तो बात अब यूं ज्यादा सबूत को नहीं एक को तोड़ो ही है कि आपका घर में ने एक बढ़िया मुहूर्त देकर और एक तिरपिंडी नाम श्राद्ध आप यूट्यूब पर भी सर्च करके देख सको तिरपिंडी नाम श्राद्ध तो वो तिरपिंडी नाम श्राद्ध कर पा चुके हुए कि तारा समस्या हमेशा गली मिट जाए और लुआ गल जी में हुआ या तो लुआ हगल जी तो बठे विभागो तिरपिंडी को श्राद्ध को कर्म और ओ करवा चुके जता भी तारा पूर्वजा में ने जता भी गेड़ा सबका नाम लिख लियो बांगा नाम का तर्पण होकर वो काम होगा का बाद में थारा देखो शांति वाला काम भी रहा है सुख शांति को रहा अटकड़ा काम थारा बनी मारो तो अब बात आई